हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल में। तो आज हम इस हार्ड डिस्क के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपके हार्ड डिस्क में टिक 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 करके अगर आवाज़ आ रही है तो आप उसे कैसे फिक्स करते हैं, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो ये हमारे पास हार्ड डिस्क है, इसमें कुछ इसी तरह का प्रॉब्लम है। जो आवाज़ होती है टिक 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 करने की, वो आवाज़ आपके हेड की होती है। वो डिस्क पे कहीं या फिर लटक जाता है या फिर वो डिस्क को रीड नहीं कर पाता, इस वजह से हार्ड डिस्क वो साउंड करती है। अगर आपके पास भी इस तरह की हार्ड डिस्क है तो आप उसको बड़ी आसानी से घर पे रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन आपको ये काम बहुत ही सावधानी से करना होगा। चलिए हम इस हार्ड डिस्क को खोल के देखते हैं। इसमें हमें टिक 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 करके ये साउंड सुनाई दे रही है। हम देखते हैं इसमें कि एग्जैक्टली इसमें क्या हुआ है। हम इसको खोल लेते हैं। आपको ये पूरी तरह से एयर टाइट होती है, और खोलने के बाद आपको ध्यान रखना है कि इसको इसी तरह से पैक कर दें। हमें इसके ऊपर के ही पैनल के स्क्रू खोलने हैं। आप पीछे वाले स्क्रू, उसका ऊपर से इस अंदर वाली डिस्क से कोई कांटेक्ट नहीं होता। और ये जो सेंटर वाला जो स्क्रू आपको नज़र आ रहा है, बहुत सी केसेस में ये स्क्रू स्टिकर के नीचे दबा हुआ होता है। बहुत सी हार्ड डिस्क पे आपको फुल स्टिकर मिलता है, तो ये स्क्रू आपको स्टिकर के नीचे रहेगा, तो आपको प्रॉपर देख लेना है। अदरवाइज़ आप हार्ड डिस्क निकालने से इसके ये जो चेचिस है इसको बेंड कर देंगे। तो देखिए, ये हमने खोल ली है हार्ड डिस्क के सारी स्क्रू को। धीरे से करके डिस्क को कुछ इस तरह से ओपन कर लेना है। और आप देख पा रहे हो ये हेड यहाँ पे लटक चुका है, ये रीड करने की कोशिश कर रहा है। और आपको कुछ इस तरह से डिस्क को देखिए, जैसे ही मैंने डिस्क को क्लॉकवाइज घुमाया तो जो हेड था वो अपने पोजीशन पे सेट हो गया। वो यहाँ पे आके लटक रहा था, तो इसका मतलब है इसके हेड में कुछ दिक्कत है। ये हेड डिस्क पे माउंट नहीं हो पा रहा है, इस वजह से ये दिक्कत आ रही है। तो आपको इसको रेस्ट पोजीशन में ला देना है यहाँ पे। उसके बाद आपको इस पे हार्ड डिस्क के ऊपर थंब नहीं लगाना है। आप ये बीच में एक स्क्रू मिल जाता है आपको हार्ड डिस्क के सेम, जो स्क्रू से आप ऊपर का ये इसका कवर पैक होता है, उसी स्क्रू से आपको इसको क्लॉकवाइज से एंटी क्लॉकवाइज घुमा देना है। उसके बाद आपका हेड रेस्ट पोजीशन में आ जाता है। उसके बाद हमको बड़ी सावधानी से उसी तरह से आपको एक कवर लगा देना है। और फिर आपको कवर लगाने के बाद आपको चेक करके देखना है कि आपकी हार्ड डिस्क वर्क कर रही है या नहीं। तो आप इस तरह से आपकी हार्ड डिस्क अपने घर पे फिक्स कर सकते हैं, अगर उसमें नॉब की साउंड आ रही है तो। बस आपको ध्यान रखना है कि हार्ड डिस्क में कोई डस्ट ना जाए, ये पूरी तरह से एयर टाइट होनी चाहिए। कोई भी इसमें डस्ट पार्टिकल इसको ख़राब कर सकता है। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह की वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। थैंक यू सो मच।